पानी रहेगा गया। अबे नहीं मुड़ रहा हवा से वो नहीं मुड़ रहा है। रहने तो फ्लोट करते हुए हाँ नहीं आ जाएगा इस साइड से खींच तो मान ही लेते हैं पानी लगा। हाँ हाँ रुको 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 उधर मत। अरे नहीं टर्न हो रहा ज़्यादा उधर चलेगा और तालाब जाए क्या बोलो पानी में जाना पड़ेगा लगता है। अरे आ जाएगा अरे आ इस तरफ आ रहा है पानी थोड़ा देर रुक जाओ अभी रुको ना उसको मोड़े ना देखो नहीं रुक जा अभी रुक जा थोड़ा टाइम लगेगा